एवरीवन, स्वागत है आपका मेरे चैनल HP ट्रिपल SB अपडेट्स में। दोस्तों, आज मैं नोटिफिकेशन जो लेके आया हूँ आपके सामने वो इवैल्यूएशन शेड्यूल के रिगार्डिंग लेके आया हूँ। दोस्तों, हमीरपुर बोर्ड ने जो इवैल्यूएशन शेड्यूल था टाइपिंग स्किल टेस्ट एंड रिटन स्क्रीनिंग टेस्ट का, वो जो है रिलीज़ कर दिया है। दोस्तों, इसमें जो नोटिस में दिया है वो दिया है इवैल्यूएशन, पोस्ट कोड, नेम ऑफ पोस्ट, अर्लियर डेट एंड न्यू डेट। जो पोस्ट कोड है दोस्तों, ये है 850 लैब असिस्टेंट DNA। इनका 21 तारीख को था पहले इवैल्यूएशन टेस्ट, वो अब होगा 27 जनवरी 2022 को। वैसे ही ये सेकंड नंबर पे है पोस्ट कोड 852 साइंटिफिक असिस्टेंट फोरेंसिक साइकोलॉजी। इनका 24 जनवरी 2022 को था, अब 27 जनवरी 2022 को होगा। ऐसे ही अलग अलग पोस्ट कोड हैं दोस्तों। पोस्ट कोड 898, 855, 856, 902, ये सभी पोस्ट कोड का इन्होंने इवैल्यूएशन शेड्यूल और टाइपिंग टेस्ट शेड्यूल जो है ये जारी कर दिया है। जो टाइपिंग एंड शॉर्ट एंड स्किल टेस्ट 887 और 891 का होगा, वो पहले 11/1/2022 एंड 12 से 13/1/2022 को था, अब 27/1/2022 एंड 28 एंड 29/1/2022 को होगा। रिटन स्क्रीनिंग टेस्ट 925 पोस्ट कोड का 16/1/2022 को था इनका पेपर, अब होगा इनका 20 फरवरी 2022 को। यह फुल नोटिफिकेशन थी दोस्तों। जिस नोटिफिकेशन का वेट आप सभी लोग कर रहे थे वो नोटिफिकेशन आ गई है दोस्तों। और ये सबसे इम्पोर्टेंट नोटिफिकेशन है क्योंकि यहाँ से आपको जो इवैल्यूएशन शेड्यूल था उसके बारे में फुल डिटेल मिलेगी, और ये हमीरपुर बोर्ड ने अपनी साइट पे अपलोड कर दिया है। ये कोरोना की वजह से एक्सटेंड डेट हुई हैं दोस्तों, और सभी स्टूडेंट ये सोच रहे थे कि ये पता नहीं कितनी एक्सटेंड होगी, पर तुरंत एक्शन लिया है हमीरपुर बोर्ड ने। ये बहुत अच्छी खबर है। और न्यू डेट जो एग्ज़ामिनेशंस की आएंगी वो भी जल्दी ही हमीरपुर बोर्ड अपनी साइट पे अपलोड करेगा। इस तरह की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। मेरे चैनल का नाम है दोस्तों HP ट्रिपल SB अपडेट्स। इस चैनल के माध्यम से आपको तुरंत हमीरपुर बोर्ड की जो भी नोटिफिकेशन नहीं आती है यहाँ से तुरंत मिल जाती है, और वीडियो के माध्यम से मैं आपके सामने ये हर एक नोटिफिकेशन जो हमीरपुर बोर्ड रिलीज़ करता है उसको आपके सामने डिस्कस करता हूँ। इस तरह की और नोटिफिकेशंस जल्द पाने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो जब भी मैं यहाँ पे वीडियो डालता हूँ यूट्यूब पे, तो आपके जो मैसेज है वहाँ पे डायरेक्ट नोटिफिकेशन आ जाती है कि ये वीडियो अपलोड हो चुकी है। इससे आपको तुरंत जो है हमीरपुर बोर्ड की साइट पे जो भी नोटिफिकेशन आती है और जो हमीरपुर बोर्ड नोटिस रिलीज़ करता है आपको तुरंत अपने फ़ोन में देखने को मिल जाती है। इसी तरह की नोटिफिकेशंस एंड जॉब्स अपडेट पाने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। मेरे चैनल का नाम है HP ट्रिपल SB अपडेट्स। थैंक यू।